इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं बिजनेस स्टडीज के चैप्टर नंबर 1 नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो हम लोग 25 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की बात करेंगे और स्टार्ट करेंगे कुछ इजी क्वेश्चन से। तो अगर आप लोगों ने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो पहले आप लोग चैप्टर अच्छे से पढ़ लें, उसके बाद फिर ये क्वेश्चंस को आप लोग ट्राई कर सकते हैं। तो देखो हम लोग इजी क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे अपना लेवल बढ़ाते रहेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट के 3 ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशनल, सोशल, पर्सनल। आंसर होगा आपका ऑल ऑफ द गिवन। सेकंड क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फीचर ऑफ मैनेजमेंट। ध्यान रखना, इसमें पूछा है नॉट अ फीचर ऑफ मैनेजमेंट और यहीं आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो सबसे पहला है मैनेजमेंट एज अ ग्रुप एक्टिविटी होता है फीचर। मैनेजमेंट इज गोल ओरिएंटेड प्रोसेस, ये भी होता है। डायनेमिक फंक्शन भी होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, टेंजिबल। क्योंकि मैनेजमेंट टेंजिबल नहीं होता है, मैनेजमेंट आपका इंटेंजिबल होता है, जिसे आप सिर्फ देख सकते हो, फील कर सकते हो, बस इसे आप टच नहीं कर सकते हो। थर्ड क्वेश्चन है, असाइनिंग ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू देयर एम्प्लॉइज इज द फंक्शन ऑफ। अब देखो, ड्यूटीज असाइन करना है, रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोवाइड करना है। ध्यान रखना अपने एम्प्लॉइज को, तो एम्प्लॉइज तो हर एक लेवल पे होते हैं, लेकिन अगर सिर्फ वर्कर्स की बात करते हैं तो वर्कर्स हमारा किस में आता, लोअर लेवल में। तो हमारा एम्प्लॉइज की बात की है तो एम्प्लॉइज हमारा टॉप में भी आएगा, मिडिल में भी आएगा, लोअर में भी आएगा। आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दी अबव। फोर्थ क्वेश्चन है, व्हाट आर दी नीड्स ऑफ एम्प्लॉइज। एम्प्लॉइज की नीड्स कौन कौन सी होती है। तो एम्प्लॉइज की फाइनेंशियल नीड्स भी होती हैं, सोशल भी होती है। आंसर होगा बोथ ए एंड बी। फिफ्थ क्वेश्चन है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट द डेजिग्नेशन गिवन टू द टॉप लेवल मैनेजमेंट इन द बिजनेस। देखो पूछा है नॉट द डेजिग्नेशन, यानी कौन सी डेजिग्नेशन नहीं दी जाती है किसको, टॉप लेवल मैनेजमेंट को। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, टॉप लेवल मैनेजमेंट, सीईओ, टॉप लेवल मैनेजमेंट, वाइस प्रेसिडेंट, टॉप ऑफ द मैन। तो फिर आंसर क्या होगा आपका, वर्कर, क्योंकि वर्कर हमारे किसी भी लेवल के अंतर्गत नहीं आते। सिक्स क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग बिलोंग्स टू द मिडिल लेवल मैनेजमेंट इन द बिजनेस। मिडिल लेवल में कौन कौन से आते हैं, तो मिडिल लेवल में सारे के सारे मैनेजर्स आते हैं। तो सेल्स होगा, प्रोडक्शन होगा, ऑपरेशन होगा। आंसर होगा ऑल ऑफ द गिवन। सेवंथ क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। अब मैनेजमेंट के फंक्शन कौन सा नहीं होता है। मैनेजमेंट के 5 फंक्शन ध्यान होंगे और लाइन से याद रखना, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। तो प्लानिंग है, स्टाफिंग है, कंट्रोलिंग है। आंसर हो जाएगा कॉपरेशन नहीं होता है फंक्शन। फिर है, मैनेजमेंट इज अ परफेक्ट। तो ध्यान रखना, मैनेजमेंट परफेक्ट आर्ट होती है, मैनेजमेंट साइंस परफेक्ट नहीं होती है। मैनेजमेंट को हम इनएग्जैक्ट साइंस, सोशल साइंस या फिर इम्परफेक्ट साइंस बोल सकते हैं। तो मैनेजमेंट परफेक्ट होगी आर्ट। फिर है नाइन्थ क्वेश्चन, द फॉलोइंग इज नॉट एन ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। अब देखो फिर पूछा है कि इनमें से कौन सा ऑब्जेक्टिव नहीं होता है मैनेजमेंट का। तो प्रॉफिट कमाना तो होता है, ग्रोथ ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन भी होता है। आंसर होगा प्रोवाइडिंग एम्प्लॉयमेंट, क्योंकि एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना मैनेजमेंट का ऑब्जेक्टिव नहीं होता है। चाहे एम्प्लॉयमेंट मिले या ना मिले, मैनेजमेंट को प्रॉफिट से मतलब होता है। फिर है टेंथ क्वेश्चन, कोऑर्डिनेशन इज द एसेंस ऑफ मैनेजमेंट। तो सीधा सीधा बी ऑप्शन दिख रहा है, बाकी फंक्शन नहीं होता है, ऑब्जेक्टिव भी नहीं होता है, फीचर भी नहीं होता है। 11th क्वेश्चन पे आओ, पॉलिसी फॉर्मुलेशन इज द फंक्शन ऑफ। पॉलिसी बनाने का काम होता है हमारा टॉप लेवल मैनेजमेंट का। तो 12th है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट। तो इनमें से कौन सी करेक्टरिस्टिक्स नहीं होती मैनेजमेंट की। ध्यान रखना, नॉट करेक्टरिस्टिक ऑफ मैनेजमेंट। तो देखो, परवेजिव होता है, मल्टी डायमेंशनल भी होता है, कंटिन्यूस भी होता है। आंसर हो जाएगा नन ऑफ द अबव। फिर है, अटेनिंग ग्रोथ इज एन। तो अटेनिंग ग्रोथ कौन सा ऑब्जेक्टिव होता है हमारा, ऑर्गेनाइजेशनल, सोशल या पर्सनल। तो पर्सनल में तो ह्यूमन बींग्स यानी वर्कर्स के बारे में ऑब्जेक्टिव होते हैं, सोशल यानी सोसाइटी के प्रति, तो ये होता है हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। और ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव सिर्फ 3 ही होते हैं हमारे, ग्रोथ, सर्वाइवल और प्रॉफिट। उसके बाद है 14th, बीइंग इफेक्टिव मीन्स। अब इफेक्टिव का मतलब क्या होता है, इफेक्टिव का मतलब होता है काम सिर्फ टाइम पे कंप्लीट हो जाए। एफिशिएंसी का मतलब था कि काम टाइम पे कंप्लीट भी हो जाए और विद कॉस्ट एडवांटेज भी। तो इसका आंसर होगा, इफेक्टिव का मतलब है कंप्लीटिंग टास्क ऑन टाइम। तो ऑप्शन सी है आपका। 15th क्वेश्चन है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इज वर्किंग एट। आप देखो सीईओ, आपको पता है टॉप लेवल मैनेजमेंट में काम करते हैं। फिर है मैनेजमेंट, तो मैनेजमेंट का काम क्या होता है, रिड्यूसेस इफेक्टिवनेस, बिल्कुल नहीं। कॉस्ट चाओस, बिल्कुल नहीं। कॉस्ट डिलेज, ये भी नहीं। तो आंसर होगा ऑप्शन सी, इंक्रीज एफिशिएंसी, एफिशिएंसी को बढ़ाता है। फिर है, डैश इज द प्रोफेशनल एसोसिएशन कनेक्टेड टू द मैनेजमेंट। ध्यान रखना, मैनेजमेंट से कनेक्टेड कौन सा एसोसिएशन है इनमें। तो आई से ई आई, ये होता है इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ इंडिया। ये किससे कनेक्टेड है, जिसे हम लोग शॉर्ट में सीए बोल सकते हैं, यानी चार्टर्ड अकाउंटेंट। ठीक, तो ये अकाउंटेंट के लिए होता है। फिर है बार काउंसिल, इसे हम लोग शॉर्ट में सीबीआई बोल सकते हैं। ठीक,
तो सॉरी, बीसीआई बोल सकते हैं हम लोग, बीसीआई। बीसीआई का मतलब हो गया बार काउंसिल ऑफ इंडिया। ठीक, तो ये बार काउंसिल जो होता है ये एडवोकेट से रिलेटेड होता है। फिर है आईएमए। आईएमए होता है हमारा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, तो ये मेडिकल से रिलेटेड होता है, ये भी नहीं होगा। चार्टर्ड अकाउंटेंट भी नहीं होगा अकाउंटेंट, और बार काउंसिल तो होगा ही नहीं, एडवोकेट्स वगैरह। फिर है एआईएमए, और यही आपका आंसर होगा। एआईएमए का फुल फॉर्म है ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन, तो मैनेजमेंट की ही हमें बात करनी थी। फिर है 18, विच स्टेटमेंट अबाउट मैनेजमेंट एज अ साइंस इज इनकरेक्ट। इनमें से साइंस के लिए कौन सा इनकरेक्ट है? तो यूनिवर्सली एप्लीकेबल होता है साइंस में भी मैनेजमेंट में भी। सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज में दोनों में होता है, साइंस में भी। फिर है आपका प्योर साइंस। क्या मैनेजमेंट प्योर साइंस होता है? तो आपका नहीं होता है, तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाए, क्योंकि हमसे पूछा था इनकरेक्ट। ठीक, फिर है 19 क्वेश्चन, मिस सोनिया इज अ फैक्ट्री इंचार्ज। अब देखो जो मिस सोनिया है वो कौन सी इंचार्ज है? फैक्ट्री इंचार्ज है। यूनिफॉर्म सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के नाम से हमें कोई भी मतलब नहीं है। सी इज वर्किंग एट, तो फैक्ट्री इंचार्ज है, तो आप लोगों को लग रहा होगा टॉप लेवल मैनेजमेंट, तो ध्यान रखना इसका आंसर होगा लोअर लेवल मैनेजमेंट। ठीक, 20 क्वेश्चन पे आओ। डैश सिंक्रोनाइजेस एंड यूनिफाइज इंडिविजुअल एफर्ट्स फॉर बेटर एक्शन। अब देखो बेटर एक्शन के लिए, और आप लोगों को अगर कोऑर्डिनेशन की डेफिनेशन याद हो, तो कोऑर्डिनेशन सिंक्रोनाइज एंड यूनिफाइज इंडिविजुअल एफर्ट्स फॉर बेटर एक्शन, तो आंसर आपको हो जाएगा कोऑर्डिनेशन, ऑप्शन सी। फिर है पिक द ऑड वन आउट, ये अच्छा क्वेश्चन है। ऑड फाइंड करना है आपको, तो फोरमैन आपका लोअर लेवल मैनेजमेंट। ठीक, सेल्स मैनेजर मिडिल लेवल मैनेजमेंट, फर्स्ट लाइन मैनेजमेंट लोअर लेवल मैनेजमेंट, और फिर सुपरवाइजर लोअर लेवल मैनेजमेंट। ठीक, तो ये आपका आंसर रहेगा बी, सेल्स मैनेजर। उसके बाद है विच फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट इंश्योर्स कंप्लीटिंग वर्क एज प्लान। तो प्लानिंग के हिसाब से हमारा काम कंप्लीट हो गया है, ये कौन सा फंक्शन हमें इंश्योर करेगा? तो ध्यान रखना कंट्रोलिंग। उसके बाद है विच इज द प्राइमरी, यानी पहला फंक्शन ऑफ मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट का पहला फंक्शन होता है प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, तो पहला तो प्लानिंग होता है आपका। फिर है 24, विच लेवल ऑफ मैनेजमेंट सेट्स टारगेट फॉर वर्कफोर्स। तो वर्कफोर्स के लिए यानी वर्कर्स के लिए टारगेट कौन फोर्स फोकस वो करता है, इंश्योर करता है, तो बनाता है। तो मैंने आपको पहले बताया था एम्प्लॉइज के लिए ऑल दी अबव, बट वर्कर्स के लिए लोअर लेवल मैनेजमेंट। और लास्ट क्वेश्चन, विच मैनेजमेंट फंक्शंस पुट द राइट पीपल एट राइट प्लेस। तो सही इंसान सही जगह होना चाहिए, ये काम है आपका स्टाफिंग का। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको सब्सक्रिप्शन के बगल में, यानी जहां से आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो उसके बगल में ज्वाइन बटन दिख रहा होगा, ज्वाइन बटन पे क्लिक करो, फिर आपको चैनल मेंबरशिप के अंदर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू फ्रेंड्स, मिलता हूँ मैं आपसे बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में।